यार हुसैन, आजकल की लड़के इतने बदतमीज हो गए ना कि अगर किसी लड़की को देख ले तो सर से पाँव तक घूरते हैं। नहीं रावल, आप ही जो आज आपको घूरा था ना, वो कबाड़िया था, और कबाड़िया पुरानी चीजों को ऐसे ही घूरते हैं। ओ हेलो, पुरानी का क्या मतलब है? मैं बूढ़ी हो गई हूँ, मेरे ना अभी भी बहुत अच्छे रिश्ते आते हैं। तो आप ही जल्दी से हाँ कर दो, ये ना रिश्तों की जगह फरिश्ते लेने आ जाए। अपने आप को देख, बुड्ढा लंगूर। मैं तो अभी बच्चा हूँ। जी जी, बच्चा नहीं, बचा कुचा बोल। रावेल, आप ही मेरे बच्चे होने पे मुझसे ना सड़े, इससे पहले के बुड्ढों के रिश्ते आने लग पड़े। जल्दी से जल्दी शादी कर लें, बाद में ये ना हो मेहंदी हाथ पे लगाने की बजाय सर पे लगानी पड़े। बहुत बदतमीज हो गया तू। तुझे आने के बाद मैं अपने साथ नहीं खिलाऊंगी, जाकर ना किसी और के साथ खेल। डन हो गया। डब्बे में डब्बा, डब्बे में चमेली, आई नीड सहेली, जेडी प्यार करे सच्चा तक गेम खेडे मेरे नाल डेली। ना मुंडा उसका कोई फ्रेंड होवे, ना जावे इधर उधर बन कर ले ली है कोई वैली।